MSI Optics 23.6-inch curved full HD VA panel gaming monitor. Optics G24C4. AMD FreeSync. Response time 1 ms. 144 Hz refresh rate. MSI MPG 8550 Gaming plus ATX M4 Gaming motherboard. XPG Editor. Spectrix D60G DDR4 RGB 16GB 2 RGB 3200 MHz UDIM desktop memory DDR4 8GB dual channel PC gaming ROB RAM. AMD Ryzen 5 5600J 3.9 GHz 4.4 GHz तक AM4 सॉकेट 6 कोर 12 थ्रेड 3 KB L2 16 KB L3 डेस्कटॉप प्रोसेसर ग्रे DC to DC प्रौद्योगिकी नई पीढ़ी के सर्किट डिजाइन जैसे DC to DC Plus LLC सर्किट गेमिंग लोड के तहत सभी जुड़े घटकों को विश्वसनीय स्थिर आउटपुट प्रदान करते हैं। एंटरस्पोर्ट्स ICE 300MT मिड टावर ATX कंप्यूटर केस iGaming कैबिनेट ब्लैक सपोर्ट ATXO माइक्रो ATXO ITX मदरबोर्ड 3X 120 मिमी ARG के साथ एंड स्पोर्ट्स ICE 300MT मिड टावर ATX कंप्यूटर केस iGaming कैबिनेट ब्लैक सपोर्ट ATX माइक्रो ATX ITX मदरबोर्ड 3X 1TT मिमी ARG के साथ एंड स्पोर्ट्स ICE 31170 मिड टावर ATX कंप्यूटर केस iGaming कैबिन कूलर मास्टर लिक्विड ML240 Illusion ARGB 240 Melathane Liquid Cooler CPU Fan. GB एंग टीवी सैमसंग से और देखें सैमसंग 970 EVO प्लस 500 GB लैपटॉप डेस्कटॉप इंटरनल सॉलिड स्टेट ड्राइव SSD MZ V7 S500BW इंटरफेस PCIe NVMe फॉर्म फैक्टर AM.2 MSI AMD Radeon RX 6500 XT MECH 2X 40 OC 4GB GDDR6 graphics card. Hello friends, please support my YouTube channel मिन्हा टेक एक्सपेरिमेंट सब्सक्राइब कर दो ना। भाई लोग जल्दी शेयर करो और कमेंट करके बताओ। हेलो फ्रेंड्स, प्लीज सपोर्ट माय यूट्यूब चैनल मिन्हा टेक एक्सपेरिमेंट सब्सक्राइब कर दो ना। भाई लोग जल्दी शेयर करो और कमेंट करके बताओ। हेलो फ्रेंड्स, प्लीज सपोर्ट माय यूट्यूब चैनल मिन्हा टेक एक्सपेरिमेंट सब्सक्राइब कर दो ना। भाई लोग जल्दी शेयर करो और कमेंट करके बताओ। हेलो फ्रेंड्स, प्लीज सपोर्ट माय यूट्यूब चैनल मिन्हा टेक एक्सपेरिमेंट सब्सक्राइब कर दो ना। भाई लोग जल्दी शेयर करो और कमेंट करके बताओ। हेलो फ्रेंड्स, प्लीज सपोर्ट माय यूट्यूब चैनल मिन्हा टेक एक्सपेरिमेंट सब्सक्राइब कर दो ना। भाई लोग जल्दी शेयर करो और कमेंट करके बताओ।